तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम आए हुए हैं एक छोटा सा ब्लॉग बनाने के लिए। तो आप देख सकते हैं ये हमारा इधर का छोटा सा पहाड़ है। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।